तो दोस्तों आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ मैंने कैसे बनाया है। दोस्तों मैंने एक बलून ले रखा है, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। दोस्तों उसका नोजल मेरे दोस्त ने पकड़ रखा है, क्योंकि दोस्तों नोजल छोड़ते ही सारी एयर निकल जाएगी, फिर कुछ भी नहीं बचेगा। ठीक है, इसलिए मैंने नोजल पकड़ रखा है वहाँ पे, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो मैंने सिंपली इस बलून के आगे 2 विंग्स लगा रखे हैं, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। साइड साइड में एक इधर एक इधर। ठीक है, ये उड़ने में थोड़ी मदद करेंगे, इसी वजह से मैंने विंग्स लगा रखे हैं। और आपको यहाँ पे एक और चीज़ दिखाता हूँ कि दोस्तों यहाँ पे मैंने इससे फोल्ड कर रखा है कट करके, आपको जैसे दिखाई भी दे रहा होगा यहाँ पे। ये दोस्तों मैंने इसलिए किया है क्योंकि दोस्तों जब एयर इस साइड से जाएगी दोस्तों इसकी विंग्स से एयर नीचे की तरफ जाएगी, जिसकी वजह से ये आसमान में उड़ेगा। ठीक है, तो सोचा तो हमने ऐसी है कि ये हमारा जो एरोप्लेन है, मीन्स कि बलून वाला एरोप्लेन, वो उड़ेगा। ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है। ये तो एक्सपेरिमेंट माल चलेगा, तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना पे टाइम वेस्ट किए। ठीक है, चलो। तो दोस्तों आपको बलून का कलर तो दिखाई देता होगा कि चेंज हो गया है। वो दोस्तों इसलिए क्योंकि दोस्तों वो वाला बलून हमारा फूट गया। ठीक है, तो मैंने येलो कलर का बलून ले रखा है, सब कुछ वैसे ही है। चलो उड़ा के देखते हैं क्या होता है। ठीक है, चलो। उड़ाई नहीं। तो दोस्तों इस बार बिना विंग्स को उड़ा के देखते हैं कि उससे बढ़िया उड़ता है या कि फिर ख़राब। ठीक है, तो चलो उड़ा के देखते हैं क्या होता है। ठीक है, चलो। तो दोस्तों आप बलून वाला एरोप्लेन बिना विंग्स के उड़ाएं, क्योंकि दोस्तों ये बिल्कुल भी हेल्प नहीं करता, और इसका और नहीं तो ये वेट बढ़ा देता है एरोप्लेन का। ठीक है, तो आप बिना विंग्स लगाए बलून को उड़ाएं। ठीक है, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट आना। ठीक है, बाय बाय। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बताएं, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मैं तो नहीं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, बाय बाय, जय हिंद।